Hello students, how are you? I hope you all are fine. Students, today we will continue our chapter number 3, that is Plant Kingdom or Kingdom Plantae. The division is Bryophyta. The division is Bryophytes or Bryophyta. Students, Bryophyta are known as the amphibians of Plant Kingdom. They are known as the amphibians of Plant Kingdom. Why they are known as the amphibians of Plant Kingdom? You well known about the meaning of amphibian. Amphibian means those organisms that live both on plant as well as on animals. And why these plants are known as the amphibians? Because these plants can live in the soil, but they are dependent on water for sexual reproduction. These bryophytes release their gametophytes, known as anthrozooids, in the water so that they may reach up to the female gametophyte known as archegonium. We will discuss it later in the reproduction section thoroughly. Now, what are the habitats of the amphibians? Habitats of amphibians. Students, bryophytes commonly growing in moist shaded areas, almost in the hills. They are present in the hills. They can also live in the soil, but they depend on water, as I have discussed earlier. Next, what do you mean by the plant body of the bryophytes? Earlier we have studied about the algae. Algae has a thallus like of plant body, in which there is no differentiation of leaf, root or stem. But in bryophytes, the plant body of bryophyte is more differentiated than of algae. Plant body of bryophyte is more differentiated than that of algae. How? It is like a thallus. Thallus ki tarah hi hoti hai. Theek hai ji? But it is prostate and erect. Prostate means thallus ke upar. Suppose this is the thallus. This is the thallus. From this, it grows prostate body that consists of profuse leaves. Theek hai ji? Thallus and erect. And students, from here, it is attached to the substratum. Substratum means any support. It may be rock, it may be bark of the plant. With the help of rhizoids. These are rhizoids. What are rhizoids? Students, rhizoids are root-like structures, leaf-like structures or stem-like structures that help the thallus for the attachment up to the substratum. Now, the body. The main plant body of the bryophyte is haploid. It is haploid, means it consists of half number of chromosomes. It produces gametes. Now, reproduction. It produces gametes. The male gametes are known as the antheridium or anthrozooids. Anthrozooids or Anthridium. And female gametes are known as the Archegonium. ठीक है जी. The sex organs in bryophyte are multicellular, means they are made up of a large number of cells. The male sex organ or the male gametes are antheridium. Antheridium are biflagellates. These are biflagellates and they move from one place to another. Biflagellates means it consists of two flagella. Inke two flagella hote hain. Two flagellas that help in movement. Theek hai ji? Now, what about archegonium? Archegonium is a flask-like structure. It is a flask-shaped structure and produces single egg. Now, antheridium have to travel with the help of flagella in the water and reaches up to the
आर्किगोनियम एंड आफ्टर मीटिंग एंथ्रीडियम एंड आर्किगोनियम फ्यूजेस विद ईच अदर इट प्रोड्यूस द जाइगोट बट स्टूडेंट्स हियर द जाइगोट डू नॉट अंडरगो रिडक्शन एंड डिवीजन जाइगोट मेन पॉइंट जाइगोट डू नॉट अंडरगो रिडक्शनल डिवीजन रिडक्शनल डिवीजन ठीक है जी दे प्रोड्यूस ए मल्टी सेलुलर बॉडी प्रोड्यूस करेगा दैट इज नोन एज द स्पोरोफाइट दैट इज नोन एज द स्पोरोफाइट That is known as the sporophyte. हाँ जी sporophyte. And now learn about the fourth sporophyte. What is sporophyte? Sporophyte is not free living. Free living नहीं होता है ये but it is attached to the photosynthetic gametophyte and derives nutrition from it. It attaches itself to photosynthetic substratum या photosynthetic gametophyte for nourishment ताकि वहां से वो nourishment ले सके for growth next कुछ cells हैं जो sporophytes की some cells of the sporophytes undergo reductional division means इसके कुछ cells हैं जो वो reductional division करेंगे स्पोरोफाइट के कुछ सेल्स रिडक्शनल डिवीजन करेंगे रिडक्शनल डिवीजन मींस मियोसिस करेंगे ठीक है जी उनमें मियोसिस की प्रोसेस होगी एंड इट प्रोड्यूसेस गैमेट्स ठीक है जी नाउ व्हाट इज द इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ ब्रायोफाइट्स ये इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स 3 मार्क्स के लिए ठीक है जी ये भी इंपॉर्टेंट है और एक क्वेश्चन था why ब्रायोफाइट्स आर नोन एज एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम दैट इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट बोथ आर मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट नाउ व्हाट इज द इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ब्रायोफाइट्स जनरली हैव अ लिटल इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नॉट मोर ठीक है जी हाउ सम ऑफ द मॉसेस प्रोवाइड फूड Some mosses is used as a food for herbaceous animals. ठीक है जी Some mosses are used as a food for herbaceous animals. Second, one is sphagnum. It is also an example of bryophyte. Sphagnum, this is most important, very, very important. Sphagnum क्या है एक moss है ठीक है जी इसके दो यूजेस हैं इट इज यूज एज ए फ्यूल स्फेग्नम इज ऑल्सो यूज एज ए फ्यूल ठीक है जी एंड सेकेंडली स्फेग्नम इज यूज एज ए पैकिंग मटीरियल इन शिपमेंट ऑफ लिविंग मटीरियल जब हम कोई भी लिविंग मटीरियल को ट्रांसफर करते हैं एक जगह से दूसरी जगह से शिप्स में या कहीं किसी भी और मतलब मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट में तो उस टाइम उस लिविंग मटीरियल को पैक करने के लिए इस स्फेग्नम को यूज किया जाता है बाय इट इज यूज्ड एज ए पैकिंग मटेरियल फॉर ट्रांसशिपमेंट ऑफ लिविंग मटेरियल बिकॉज ऑफ देयर कैपेसिटी टू होल्ड वाटर इट इज यूज्ड फॉर ट्रांसशिपमेंट क्यों बिकॉज ऑफ इट्स कैपेसिटी टू होल्ड वाटर ये वाटर को होल्ड करता है इसलिए ताकि जो लिविंग मटेरियल है वो ड्राई अप ना हो तो ये स्फेग्नम यूज किया जाता है ठीक है जी थर्ड इन द लास्ट सेशन वी हैव लर्न अबाउट द लाइकन्स आई टोल्ड यू अबाउट की लाइकन इज फॉर्म्ड बाय द एसोसिएशन ऑफ ओनली एल्गी एंड फंजाई बट देखो सम ऑफ द मॉसेस ऑल्सो फॉर्म्स लाइकन्स ठीक है जी सम ऑफ द मॉसेस are also formed the lichens they colonize the rocks they grow on the rocks and it decomposes the rocks and made the substratum suitable for the growth of higher plants
मीन्स वो रॉक्स को डिकम्पोज कर देती है, उनके मिनरल्स हैं जो वो सॉइल में मिल जाते हैं जो हायर प्लांट्स की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। ठीक है, इस तरह से जो हमारा ये इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस है ये ब्रायोफाइट्स की है। सम मॉसेस फॉर्म लाइकन्स। नाउ स्टूडेंट्स, ब्रायोफाइट्स आर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, वन आर लीवरवर्ट्स एंड सेकंड आर मॉसेस। ब्रायोफाइट्स आर डिवाइडेड इनटू लीवरवर्ट्स, लीवर वर्ट एंड सेकंड इज मॉस, मॉसेस। फर्स्टली वी विल लर्न अबाउट द लीवरवर्ट्स। व्हाट आर लीवरवर्ट्स? लीवरवर्ट्स यूजली ग्रो इन मॉइस्ट प्लेसेस। लीवरवर्ट्स यूजली ग्रो इन मॉइस्ट प्लेसेस, शेडी प्लेसेस, मॉइस्ट शेडी प्लेसेस। ठीक है जी, एंड ऑन द बैंक्स ऑफ स्ट्रीम्स, बैंक्स ऑफ स्ट्रीम्स, बैंक्स ऑफ स्ट्रीम्स, मार्शी ग्राउंड, मार्शी ग्राउंड, डैम्प सॉइल, डैम्प सॉइल, बार्क ऑफ ट्रीज, बार्क ऑफ ट्रीज। ठीक है जी, हेयर द प्लांट बॉडी। व्हाट अबाउट द प्लांट बॉडी? द प्लांट बॉडी इज थैलस लाइक। ठीक है जी, एंड इट इज ऑल्सो अटैच टू द सबस्ट्रेटम। द लीफी मेंबर्स हैव टाइनी लीफ लाइक अपेंडेजेस। तो क्या होता है स्टूडेंट्स, सेम ऐसे थैलस लाइक स्ट्रक्चर है तो इसकी अपेंडेज ग्रो होगी और लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स ग्रो होंगे। दीज आर द लीवर बर्ड्स अटैच टू द सबस्ट्रेटम विद द हेल्प ऑफ राइजॉइड्स। व्हाट अबाउट द रिप्रोडक्शन इन दीज लीवर बर्ड्स? रिप्रोडक्शन अकर्स बाय फ्रेगमेंटेशन, रिप्रोडक्शन अकर्स बाय फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन मीन्स ब्रेकिंग अप ऑफ कंप्लीट बॉडी इंटू पार्ट्स आफ्टर मेच्योरिटी। एंड वट अबाउट ए सेक्शुअल रिप्रोडक्शन? ए सेक्शुअल रिप्रोडक्शन अकर्स बाय द फॉर्मेशन ऑफ स्पेशल स्ट्रक्चर्स, बाय द फॉर्मेशन ऑफ स्पेशल स्ट्रक्चर्स नोन एज गैमी, नोन एज गैमी। गैमी आर स्पेशल स्ट्रक्चर्स फॉर सेक्शुअल रिप्रोडक्शन। गैमी आर ग्रीन मल्टी सेलुलर ए सेक्शुअल बर्ड्स। दे आर ग्रीन मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर बर्ड्स। दीज आर ग्रीन मल्टी सेलुलर बर्ड्स। ठीक है जी, एंड फॉर्मड ऑन द थैलस, दे आर फॉर्मड ऑन द थैलस। द गैमी बिकम डिटैच फ्रॉम द पेरेंट बॉडी। दे बिकम, यहाँ पे ग्रो करते हैं, काफी शेप स्ट्रक्चर होते हैं। ठीक है जी, दे डिटैच फ्रॉम द पेरेंट बॉडी एंड स्टार्ट्स ग्रोइंग टू फॉर्म द न्यू इंडिविजुअल। ठीक है जी, एंड स्टार्ट्स ग्रोइंग टू फॉर्म द न्यू इंडिविजुअल। बट ड्यूरिंग द सेक्शुअल रिप्रोडक्शन, ड्यूरिंग द सेक्शुअल रिप्रोडक्शन द मेल एंड फीमेल ऑर्गन्स आर प्रोड्यूस्ड ऑन द थैलस, आइदर ऑन द सेम थैलस और ऑन द डिफरेंट थैलस। ठीक है जी, द स्पोरोफाइट बॉडी, और ये जो बॉडी है इट इज डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट्स। वन इज फुट, दिस इज फुट, दिस इज फुट, एंड दिस ब्रांच इज नोन एज द सीटा, दिस ब्रांच इज नोन एज द सीटा, एंड दिस बंच ऑफ लीफ इज नोन एज द कैप्सूल, दिस बंच ऑफ लीफ इज नोन एज द कैप्सूल, सीटा एंड फुट। ठीक है जी, आफ्टर मियोसिस स्पोर्स आर प्रोड्यूस्ड विद इन द कैप्सूल। जो ये जो गैमी है इनकी जो रिप्रोडक्शन होती है, ठीक है जी, रिप्रोडक्शन के बाद इनमें मियोसिस होती है, मियोसिस के बाद यहाँ पे इसी कैप्सूल में क्या बनते हैं, स्पोर्स बनते हैं। दीज स्पोर्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द रिप्रोडक्शन। नाउ व्हाट अबाउट मॉसेस? हाँ जी, मॉसेस, द मॉसेस, मॉसेस आर द सेकेंड टाइप ऑफ द सेकेंड डिवीजन ऑफ द ब्रायोफाइट्स। हियर द प्रीडोमिनेंट स्टेज ऑफ द लाइफ साइकिल ऑफ द मॉसेस गैमेटोफाइट। इसकी जो लाइफ स्टेज है मॉसेस की, इट कंसिस्ट ऑफ टू स्टेजेस, इट कंसिस्ट ऑफ टू स्टेजेस। वन स्टेज इज प्रोटोनिमा, प्रोटोनिमा,
एंड द सेकेंड स्टेज इज लीफी स्टेज. सेकेंड स्टेज इज द लीफी स्टेज. स्टूडेंट्स व्हाट इज प्रोटोनीमा स्टेज? प्रोटोनीमा स्टेज इज दैट स्टेज इन विच द प्लांट बॉडी डायरेक्टली डिवेलप्स इन फ्रॉम स्पोर. स्पोर से एकदम से जब बॉडी बनती है तो उस बॉडी को हम प्रोटोनीमा बोलते हैं. स्पोर से जब एकदम से बॉडी बनती है विदाउट एनी अदर डिवीजन, when the body is formed from spores, when complete body is formed from spore directly, it is known as the proteinema stage. And what about the second stage, leafy stage? Leafy stage is that stage that develops from the secondary proteinema. ठीक है जी, ये जो है ये proteinema से पहले स्पोर से प्रोटोनीमा बना एंड इट इज नोन एज द प्राइमरी स्टेज. अब इसी प्राइमरी स्टेज से जो सेकंड स्टेज बनेगी दैट इज नोन एज द लीफी स्टेज. ठीक है जी, इट डेवलप्स फ्रॉम द प्रोटोनीमा स्टेज एज अ लेटरल बड. एज अ लेटरल बड, ठीक है जी. दे कंसिस्ट ऑफ अपराइट, तो इसकी बॉडी कैसी होगी? इट कंसिस्ट ऑफ अपराइट लाइक दिस. इट कंसिस्ट ऑफ अपराइट सिलेंडर एक्सिस बियरिंग अरेंज्ड लीव्स एट द बेस. इस उसमें लीवर बर्ड में लीव्स ऊपर थे लेकिन मॉस में लीव्स नीचे होंगे. ठीक है जी, दिस इज नोन एज द कैप्सूल. दिस इज नोन एज द कैप्सूल लीव सेम सीटा और ब्रांच. नाउ व्हाट अबाउट रिप्रोडक्शन? Reproduction in mosses occurs by fragmentation. Fragmentation means mature body divide into fragments. Fragmentation, ठीक है जी. Second, and budding. Budding in secondary proteinema. Budding in secondary proteinema. It means leafy stage में. Budding in secondary प्रोटोनीमा. तो इसमें क्या होता है? बडिंग. बडिंग मीन्स अ बड इज फॉर्म्ड ऑन द पेरेंट बॉडी एंड इट स्टार्ट्स बिहेविंग एज इंडिपेंडेंट लाइफ आफ्टर व्हेन इट अटेन्स द होल शेप लाइक दैट ऑफ द पेरेंट. थर्ड इज सेक्सुअल. नाउ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, हाउ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन अकर इन मॉसेस? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन अकर इन मॉसेस फ्रॉम द सेक्स ऑर्गन्स नोन एज एंथीडिया एंड आर्किगोनिया. Known as the Antheridia and Archegonia. These are formed by the formation of Antheridia and Archegonia. Antheridia male, Archegonia is female. They are produced at the apex of the leafy shoot. जो leafy shoot हमने बनाई थी last white diagram में उसके ऊपर ये दोनों बनते हैं. And after fertilization, the zygote develops into sporophyte. Same zygote consists of three parts of the body, foot, seta and leafy part. ठीक है जी, leafy part is known as the capsule. The sporophytes in mosses more elaborate than the liver buds. जो sporophytes liver buds में बनते हैं, mosses में बनते हैं, they are more elaborate than the liver buds. ठीक है जी, the capsule क्यों? Because the capsule contains the spores and spores are formed after meiosis. That's why the sporophyte in mosses are more elaborate. Spores are formed after meiosis. ठीक है जी, now what are the examples of mosses? Example of mosses are Funaria, Polytrichum. Polytrichum. ठीक है जी, with this our division bryophyta is completed. In the next session students we will switch over to the pteridophyta. ठीक है जी, thank you and have a nice day.